राधे राधे दोस्तों, मैं प्यारे फिर से उपस्थित हूँ। दोस्तों मैं आज कुछ दिखाने वाला हूँ। आज हमारे एरिया में माइग्रेशन से कुछ पक्षियाँ आई हैं। बहुत मतलब मैंने कभी नहीं देखा इनको ऐसे। आप देख सकते हो, ये बगुले की प्रजाति की लगती है। और ये रही, उड़ेगा तो पता चल जाएगा। ये रही, ये रही, ये रही। ये जो पक्षियाँ हैं दोस्तों, पता नहीं कहाँ से आई है, माइग्रेशन से आई होंगी। पर ये हमारे लिए खुशखबरी की बात है, इन्होंने हमारे एरिया को चुना।